सभी भाइयों को राम राम। आज एक दूसरे जात की झोटी बिक्री के लिए उपलब्ध है। 6 किलो दूध बाकड़ी भैंस है, 2.5 महीने की आगे की। चेक करवा के देगा जो भाई भी लेगा। दार चवाई की बहुत ही अच्छी है, खटिया जुनसी है भाई, बहुत ही भारी झोटी है दूसरे जात की। रेट भाई इसका 45,000 रुपये है। रेट भी बिल्कुल जायज़ है और बहुत ही शानदार भैंस है झोटी दूसरे ब्यात की। 6 किलो दूध, बहुत ही भारी झोटी है भाई।